अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं, डायबिटीज़, बीपी, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करना चाहते हैं, सर्दी ज़ुकाम खांसी को ठीक करना चाहते हैं, स्किन और हेयर को ग्रो करना चाहते हैं, 4 आंवला लीजिए, 2 पीस अदरक, थोड़ा सा उसमें गुड़ डाल दीजिए, 1 गिलास पानी, उसको अच्छे से मिक्स कीजिए और डेली सुबह बिना कुछ खाए इसका सेवन कीजिए। 1 महीने तक आपको रिज़ल्ट ज़रूर से मिलेगा।